नमस्कार दोस्तों, गोलमाल टेक में आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो दोस्तों, आपने हमारा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सबसे पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि हम आपके लिए बहुत अच्छी न्यूज़ लाते रहते हैं। तो दोस्तों, आज हम आपको बताने वाले हैं सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया जिनका टाइपिंग टेस्ट होगा उसका नोटिफिकेशन आ चुका है। जूनियर कोर्ट असिस्टेंट एग्जामिनेशन, इसका आपका एग्ज़ाम हुआ होगा, उसका रिजल्ट भी पहले आ चुका है। उसका लिंक भी आपको मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा अगर आपने अभी तक रिजल्ट चेक नहीं किया है। ओके, तो मैं आपको बता देता हूँ इसमें क्या है। तो इसमें आपका जो टाइपिंग टेस्ट होगा उसकी डेट आ चुकी है और इसमें रोल नंबर से आप चेक कर सकते हो फ्रॉम से 2 तक, जैसा कि आपको मैं बता देता हूँ। तो दोस्तों, यहाँ फ्रॉम का रोल नंबर है, जैसे कि यहाँ से यहाँ तक। ओके, यानी कि फ्रॉम से 2 तक। अब आपको चेक करना है, अगर ये दोनों चीज़ आप चेक कर लेते हो, इस बीच आपका रोल नंबर आता है और यहाँ से यहाँ तक आता है। अगर आपका इसमें फर्स्ट में ही है तो कोई टेंशन नहीं है, अगर बीच में आता है तो आपको चेक करना है कि इस बीच हमारा रोल नंबर आता है या नहीं। ओके, आपको मैं टेबल दिखा देता हूँ पूरी। तो दोस्तों, आप इसे वीडियो को या तो पुश कर सकते हो या आप देख सकते हो इसे, आपका रोल नंबर इस बीच है या नहीं। आप स्क्रीनशॉट भी ले सकते हो। आप इसमें पावर की प्रेस करना, अगर आप फ़ोन में चला रहे हो, पावर की प्रेस करने के बाद वॉल्यूम अप या डाउन दोनों में से कोई भी दबा देना, दोनों की एक साथ प्रेस करनी है, जिससे आपका स्क्रीनशॉट लिया जाएगा। ओके, तो आप या तो वीडियो पुश करके देख लीजिए या स्क्रीनशॉट ले लीजिए, आराम से देखिएगा। ओके, कोई भी प्रॉब्लम होती है तो कमेंट कीजिएगा, और इसे देखने में कोई भी समस्या है तब भी कमेंट कीजिएगा। और आपको जैसा कि मैंने बताया, मैं दोबारा बता देता हूँ, इसमें फ्रॉम से 2 तक आपको चेक करना है। ओके, इधर फ्रॉम, इस साइड 2 तक है। ओके, इस बीच आपका रोल नंबर होगा, या इसमें फर्स्ट या सेकंड जो आपकी लिस्ट है यहाँ ऊपर ही मिल जाएगा। ओके, तो इसमें टोटल जो कैंडिडेट्स हैं वो 3122 कैंडिडेट हुए हैं जिनका टाइपिंग टेस्ट होगा। और टेबल यही है जो आपकी स्क्रीन के सामने है, इससे अलग कोई टेबल नहीं आई, तो ज़्यादा चेक करने की भी ज़रूरत नहीं है आपको। और इससे आगे जो बात इम्पोर्टेंट है वो मैं आपको बता दूं। तो दोस्तों, इम्पोर्टेंट जो बात इसमें देखने वाली है, इसमें नीचे आप देखिएगा। तो दोस्तों, ये जो हमारी लाइन है, इसमें आपको मैं दिखा देता हूं कि इसमें साफ तौर से यह लिखा गया है कि आपका एडमिट कार्ड आपको पोस्ट के थ्रू नहीं भेजा जाएगा। ओके, आपको ये डाउनलोड करना होगा। वेबसाइट इसमें दे रखी है sci.gov.in। इस पर जाने के बाद आपको एडमिट कार्ड डाउनलोड कर लेना है। ओके, अगर आपको कोई भी प्रॉब्लम होती है तो आप कमेंट कर सकते हो, हमसे पूछ सकते हो। और मैं आपको लिस्ट दोबारा दिखा देता हूँ। तो अपना एडमिट कार्ड भी डाउनलोड कर लीजिएगा, जो टाइपिंग टेस्ट होगा आपका उसके लिए एडमिट कार्ड आएगा। ओके, तो ये आपका एग्ज़ाम होगा 6/3/2018 और ये लास्ट जो एग्ज़ाम होगा 9/3/2018। इस बीच आपके एग्ज़ाम ही होंगे। ओके, 6, 7, 8, 9। तो आशा करता हूँ आपकी समझ में आ गया होगा पूरा ये। तो अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए। कोई भी प्रॉब्लम होती है तब भी कमेंट करके हमसे पूछ सकते हो। ओके, और दोस्तों, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। थैंक यू।